सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक मिक्सर है जो कि चलने में बिल्कुल अजीब सा आवाज़ और बिल्कुल आवाज़ इतना गंदा देता है कि जो मैं आपको ठीक करके भी बताऊंगा। और पहले चेक करते हैं इसको कि कैसा आवाज़ करता है। तो पहले चेक करेंगे। लाइन इसमें मैं मिक्सर में दे रखा हूँ और मैं आपको सामने में चला करके दिखाऊँगा कि कैसा आवाज़ करता है। तो ये देखिए, मैं स्विच देता हूँ। ये देख सकते हैं कितना गंदा आवाज़ दे रहा है। आपके सामने मैंने चलाया, आप ज़रूर ही सुने होंगे कि कितना ख़राब आवाज़ है। तो इसमें क्या दिक्कत है मैं ये आपको बताता हूँ। ये मिक्सर मैं आपको खाली भी चलाता हूँ। ये देखिए, ये खाली मिक्सर चलाने पे बिल्कुल बहुत अच्छा चल रहा है। तो मिक्सर में तो कोई दिक्कत नहीं है, इस गिलास में दिक्कत है। ये देखिए, ये हाथ पे भी चलाने में कितना प्ले जैसा चलता है। ये देखिए, तो इसका बुश टूट गया होगा या तो कट गया होगा, तब ऐसा दिक्कत है। तो इसमें बुश चेंज करके बताएंगे आपको और फिर चेक करके भी बताएंगे कि सही हुआ या नहीं हुआ। तो चलिए पहले खोलते हैं इस गिलास को, चक्री को पीछे साइड से। तो इसको चाबी से यूज करके खोलना है। इसको उल्टी चूड़ी की होती है। ये खुल गया। ये देखिए, आपको दिखाता हूँ कि प्ले कहाँ से है। ये देखिए कितना प्ले है, देख सकते हैं। ये बुश कट गया है, कट गया, ये घिस गया। तो इस बुश को नया डालने पे बिल्कुल सही हो जाएगा ये। और ये मेरा ब्लेड और प्लस सापड़ बिल्कुल सही है। तो निकालने के लिए हमको एक बम्बू का ज़रूरत पड़ेगा, जो कि मैं इस प्रकार की ले लेनी है आपको भी। उसके बाद इस टाइप से रख करके, और एक सुम्बी देखो इस टाइप की लेनी है। उसके बाद ऐसे रख के आपको ऊपर से हल्की हल्की चोट मारनी है, निकल जाएगा आसानी से। ये देखिए, ये निकल गया। और मैं नहीं लगाता हूँ। तो नया बुश मैं ले लिया हूँ। ये देखिए नया वाला, ये पुराना वाला यहाँ देखिए फेंका हुआ है। इसको इस प्रकार रखनी है। उसके बाद एक सुम्बी की उसी सेम प्रोसेस, इसको अभी ऊपर से दबा देनी है। तो हल्की हल्की चोट मारना है ऊपर से, बराबर से मिला करके। ये देखिए बुश लग गया है बिल्कुल मस्त। अब ब्लेड वगैरह सेट करते हैं इसका। तो इसका ब्लेड वगैरह लगा लेनी है। तो ये ब्लेड है, उसको इस प्रकार लगाना है। उसके बाद इस पर इधर देखिए, इधर इतना गैप है तो इसमें वाशर भर देनी है, जो कि वाशर ये है देखिए। सॉरी यार, गिर गया। जितना वाशर खोजे या लगे अपना लगा लेना। तो मैं उसी हिसाब से लगा लेता हूँ। ये इतना वाशर लगा, देख सकते हैं। उसके बाद ये चक्री टाइट कर देनी है। ये टाइट हो गया। ये देखिए, अब हाथ की भी चलाने पे बिल्कुल आवाज़ जैसा कुछ नहीं कर रहा है और बढ़िया चल रहा है। मैं अब आपको चेक करके भी बताऊंगा और दिखाऊंगा कि ठीक हुआ या नहीं हुआ। तो ये गिलास को मैं पहले लगा लेता हूँ मिक्सर में। ये लॉक लगा दिया हूँ गिलास में। उसके बाद अब स्विच देता हूँ। ये देखिए, पहले से तो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो गया है। तो ऐसा वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। और अगर इसमें आपको कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, ज़रूर मैं आपको रिप्लाई दूंगा। धन्यवाद।